हेलो फ्रेंड्स, जो भी मेरे व्यूअर्स इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लें इंडियन बजीज एंड लव्वर चैनल को और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको मेरी वीडियो मिलती रहे सबसे पहले। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, नमस्कार सभी दोस्तों को। मेरा नाम है सलमान और आप देख रहे हैं चैनल इंडियन बजीज एंड लव्वर्स। आज के मेरे वीडियो का टॉपिक है कॉकटेल की ब्रीडिंग के बारे में। कॉकटेल की ब्रीडिंग की टिप्स मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊँगा कि कॉकटेल ब्रीड कब करते हैं और कब एडल्ट होते हैं और कौन सी म्यूटेशन ब्रीडिंग के लिए बेहतर है। और आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। अगर वीडियो पूरा देखेंगे तो आपको वीडियो समझ में आएगी और आप उस पर अमल करेंगे इंशाल्लाह। तो दोस्तों, आप इस वीडियो के साथ बने रहिए और देखते रहिए इंडियन बजीज एंड लव्वर्स। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो दोस्तों, वीडियो का टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आपसे कहूँगा कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और रेड बटन जो है सब्सक्राइब का उसको दबाइए और बराबर में जो बेल आइकन है आप लोग उसको ज़रूर क्लिक कीजिए दोस्तों, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। ठीक है दोस्तों, तो शुरू करते हैं अपने टॉपिक की तरफ। दोस्तों, आप लोग ये देख रहे होंगे कि मैंने बॉक्स का ये ढक्कन इसको खोल रखा है। इन्होंने अभी कुछ दिन पहले एग्स दिए थे दोस्तों, इन्होंने अपने तीनों चारों एग्स ख़राब कर दिए। नुकसान हो गया दोस्तों मेरा कि ये सेकंड ब्रीड इन्होंने स्टार्ट की थी, तो और ये चार इन्होंने दोबारा एग्स दिए थे, वो चारों एग्स ख़राब कर दिए। वो भी मेरी गलती से हो गई दोस्तों। मैंने एक मेल बजीज का जो इसमें छोड़ दिया था, मैंने उस छोटे केज में से निकाला था, मैंने इसमें छोड़ दिया। उससे ये दोनों डिस्टर्ब हो गए दोस्तों, और ये डिस्टर्ब होने से इन्होंने अपने तीनों चारों एग एक एक करके फोड़ दिए और बाहर फेंक दिए। तो दोस्तों, इससे ये मुझे पता चला कि ये दोनों प्राइवेसी बहुत ज़्यादा चाहते हैं और इनको प्राइवेसी अगर नहीं दी तो अपनी ब्रीड को ख़राब कर देते हैं। तो नुकसान तो हो गया दोस्तों, लेकिन एक एक्सपीरियंस मिल गया मुझे और पता चला कि आगे के लिए आगाह कर दिया कि मैं ऐसा नहीं करूँगा। ठीक है दोस्तों, और मैंने ये ढक्कन इसलिए खोल दिया कि ये दोनों बॉक्स में इन्होंने ब्रीड के लिए स्टार्ट हो गए फ़ौरन और जाने लगे। बॉक्स के अंदर बैठे हुए थे बहुत देर से। मैंने वीडियो बनानी थी तो मैंने ढक्कन खोल दिया ताकि ये दोनों बाहर नज़र आते रहें। ठीक है दोस्तों, आज को वीडियो का टॉपिक ये है कि मैं कॉकटेल की ब्रीडिंग के बारे में बताऊंगा दोस्तों। ये कॉकटेल की ब्रीडिंग ये है दोस्तों कि कॉकटेल अगर आपको रखने हैं तो आपको पेशेंस लाने होंगे अपने अंदर और सब्र रखना होगा दोस्तों अपने अंदर। के सब्र आपके अंदर होगा तो आप लोग कॉकटेल से ब्रीड ले सकते हैं। कॉकटेल से ब्रीड लेना बहुत मुश्किल है दोस्तों, इसकी ब्रीड बहुत लेट होती है और बड़ा परिंदा है इसलिए इसकी ब्रीड लेट है। आप जैसे कि आप कॉकटेल अपनी 12 महीने 1 साल से का ऊपर जब हो जाता है तब ये ब्रीड पर आता है। 1 साल आपको रखने होंगे, जैसे अंडे में से निकलेगा तो इसकी 1 साल की उम्र हो जाएगी। उसके बाद ये ब्रीड पेयर लगाना शुरू करता है और उसके बाद ये 2-3 महीने बाद एग देना शुरू कर देता है। तो कम से कम दोस्तों 1 साल इसके साथ लग जाता है। अगर आप रखेंगे तो 1 साल आपको रखना होगा, इंतज़ार करना होगा, बिना झिझक बिना उससे आपको रखना होगा। बस डाइट अच्छी देते रहिए, खिलाते रहिए और ख्याल रखिए, प्राइवेसी देते रहिए तो इंशाल्लाह ज़रूर ब्रीड करेंगे। पट्ठे आप लाएं, ब्रीडर पेयर आप बिल्कुल ना लेकर आएँ। ब्रीडर पेयर लेकर आएंगे तो पता नहीं किस एज का होगा वो, और ब्रीड जगह जब चेंज हो जाती है तो ब्रीडिंग बहुत लेट हो जाती है इससे। और पट्ठे लेकर आएंगे तो 3 महीने 4 महीने आपके लेगा ये सेट होने में। ठीक है दोस्तों, अगर आप अभी लेकर आते हैं तो 3 से 4 महीने ये ब्रीड सेट होने में लेगा, पैर बनाने में लेगा। पैर बनाएगा, उसके बाद ये सेट होगा। फिर सेट होने के बाद आप वो बॉक्स लगाएं। मैं दोस्तों आप लोगों से यही कहूँगा कि मटकी या बॉक्स जब ये पैर सेट हो जाए आप लोग बॉक्स या मटकी जब लगाएं। अगर आपने जैसे कि पट्ठे ला के छोड़ दिया, आपने 1 महीने बाद बॉक्स लगा दिया या मटकी लगा दी तो ये उसमें जाना बैठना शुरू कर देंगे। ये उसको अपना घर समझ लेते हैं और उसके अंदर ये ब्रीडिंग का ध्यान उनका नहीं जाता कि हमें ब्रीड भी करनी है, ये एग देने हैं। तो हमें उसका इन्हें अपने घर की आदत पड़ जाती है, उसमें बैठे रहते हैं और इनको चर्बी लगने का डर रहता है दोस्तों। तो दोस्तों, मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि जब तक ये पैर पूरा फुल पैर ना बन जाए, बॉन्डेड पैर ना बन जाए, आप तभी बॉक्स लगाएं। बॉन्डेड पैर जैसे 3-4 महीने बाद बन जाता है, 4-5 महीने 6 महीने बाद जो भी लगें, उसके बाद आप बॉक्स लगाइए। फिर उसकी
1 महीने बाद ये अपने 15 दिन में, कुछ तो 15 दिन में ही बॉक्स में जाना शुरू कर देते हैं अगर पेयर बन जाता है। जब वो ब्रीड पर सोचेगा कि हमें आप ब्रीड करनी है, उसको आप प्राइवेसी देंगे, डाइट अच्छी देंगे, तो इंशाल्लाह ब्रीड जल्दी करेगा। तो बॉक्स में जाना शुरू कर देगा दोस्तों। सबसे पहले बॉक्स में मेल जाना शुरू कर देता है, मेल चेक करेगा, मेल पूरा बॉक्स में देखेगा, बैठना शुरू कर देगा। उसके बाद ये विसल देना शुरू करेगा फीमेल को, ठीक है। फीमेल को अट्रैक्ट करने के लिए ये सीटी बजाएगा अंदर, और जब स्टिक पर आएगा, स्टिक पर चलेगा इधर से इधर, एक कोने से दूसरे कोने तक चलना शुरू कर देगा तेज़ तेज़। जब तेज़ तेज़ चलेगा और सीटी बजाएगा, पर खोल के चलेगा। मेल हमेशा पर खोल के चलता है जब सीटी बजाता है, फीमेल को अट्रैक्ट करने के लिए। फीमेल को अट्रैक्ट करेगा, मेटिंग करेंगे, मेटिंग करने के बाद ये 1 हफ्ते या 10 दिन बाद एग ले कर देते हैं। अच्छा, बॉक्स के अंदर इनके अंदर एक लकड़ी का बुरादा आता है दोस्तों। लकड़ी का बुरादा आपको लेना है, बुरादा डालें आप, और बुरादा ज़रूर डालिएगा। बुरादा मैं आपको दिखा देता हूँ, इस टाइप का बुरादा, ठीक है। ये जो बुरादा पड़ा हुआ है दोस्तों, इस टाइप का आपको ये खरात मशीन की, जो बुरादा लकड़ी की दुकान होती है खरात मशीन की, जहाँ पर लकड़ी का रंदा लगता है, वहाँ पर ये बुश मिलेगा, बुरादा मिलेगा लकड़ी का। ये बारीक वाला बुरादा आपको लेना है और बॉक्स में डाल देना है, ठीक है। बॉक्स में डाल देना है बस। 1 इंची गहरा दोस्तों, 2 इंची करीब गहरा, 2 इंची गहरा आपको बुरादा डालना है, कितनी उंगली जा सके अंदर, ठीक है। इस बात का ध्यान रखिए दोस्तों, खाली बॉक्स में ना छोड़ें एग्स। इन्हें बुरादा और नेस्टिंग ही पसंद है, नेस्टिंग में ही अंडे देते हैं, और खाली बॉक्स रखेंगे तो उसमें अंडे फूटने का डर है, अंडे पे कम बैठेगी फीमेल, ठीक है। और जब ये एग्स ले कर देते हैं दोस्तों, तो एग्स पे ज़्यादातर मेल, दिन में मेल बैठता है और रात में फीमेल, ठीक है। ये एक पहचान आपको बता रहा हूँ कि कभी आप सोचें कि फ़ीमेल नहीं बैठ रही या मेल ही बैठ रहा है, तो दिन में मेल बैठेगा अंडों पे और रात में फ़ीमेल बैठेगी। फीमेल भी दिन में कुछ देर बाद, थोड़ी देर बाद बैठ जाती है, लेकिन मेल ज़्यादातर बैठता है दिन में और फीमेल रात में, ठीक है। और दोस्तों दूसरी बात ये है कि इसमें एक म्यूटेशन आती है कि ग्रे है, चारकोल है, इनो है, कॉमन वाइट है और लुटिनो है। लुटिनो भी इसी बोलते हैं, कॉमन वाइट भी यही बोलते हैं इसी को, और सबसे ज़्यादा ब्रीड जो करता है वो कॉमन वाइट करता है। आप लोगों से सजेस्ट करूँगा, आप लोग बिज़नेस के तौर पे अगर रख रहे हैं, आप लोग चाहते हैं कि जल्दी जल्दी ब्रीड करें, हम इनकी सेल आउट करें इनके बच्चों को, तो दोस्तों कॉमन वाइट रखिए। कॉमन वाइट की ब्रीड बहुत अच्छी है, जो मेरे पास है ये वाली, आप लोग इसी को रखें, और इसी की जो आप बच्चे बेचेंगे इनके तो अच्छी रेट में निकलेंगे। ताकि बाकी और जो म्यूटेशन है वो ब्रीड भी लेट करते हैं, बहुत कम ब्रीड होती है उनकी, और सेल भी ज़्यादा अच्छे नहीं हो पाते, पैसे उनके ज़्यादा अच्छे नहीं मिल पाते, ठीक है। और कॉमन वाइट ऐसा है कि साल में 4 बार ब्रीड कर लेता है, ठीक है। साल में 4 बार, कम से कम 4 ब्रीड कर लेता है साल में। बाकी म्यूटेशन बहुत कम ब्रीड करता है, 1 या 2 बार ही ब्रीड करती है, और कॉमन वाइट जो है 4 बार ब्रीड करेगा। मेरे पास ये तीसरी ब्रीड थी दोस्तों, 1 साल भी नहीं होने वाला था, ये तीसरी ब्रीड थी, 6 महीने करीब हुए होंगे मुझे इनको लाए हुए, और इन्होंने तीसरी ब्रीड स्टार्ट कर दी। पहली ब्रीड इन्होंने ख़राब कर दी, दूसरी में इन्होंने 3 चिक्स निकाले थे, अब तीसरी इन्होंने ख़राब कर दी, ठीक है। कोई बात नहीं दोस्तों, शौक में और बिज़नेस में चलता रहता है, ऐसा नुकसान नफ़ा नुकसान तो चलता रहता है। अभी ये स्टार्ट होने वाली है दूसरी ब्रीड इनकी, और ये जल्दी से एग्स ले कर देंगे, मेटिंग करेंगे और एग्स ले कर देंगे, ठीक है दोस्तों। और इनकी डाइट के बारे में बताऊं कि जो मिक्स डाइट मैंने आपको बताई थी वीडियो में, वही मिक्स डाइट है इनकी। और सर्दियों में इनके पास एक आइटम बढ़ा देना है, खुरतम जो आता है, खुरतम वाइट कलर का खुरतम आपको डाल देना है। खुरतम बहुत अच्छी चीज़ है, खुरतम भी खाते हैं, और कॉर्न वगैरह, ग्रीन फूड वगैरह आप इनको देते रहिए। और काला चना और सफ़ेद चना ये शौक से खाते हैं, सफ़ेद चना, काला चना ज़रूर दीजिए, मेल के लिए बहुत बढ़िया है ब्रीड के लिए। और गंदम भी दें, गेहूँ भिगो कर दिए ब्रीडिंग के लिए, गेहूँ बहुत अच्छा है दोस्तों। गेहूँ आप देते रहेंगे वीक में 3 बार 4 बार, तो ब्रीड पर जल्दी आएंगे। और एग फूड भी ये खाते हैं, सर्दियों में देंगे एग फूड। और इनकी ब्रीडिंग सीज़न जो है इनका गर्मियों का है दोस्तों, पूरी गर्मियों ये ब्रीड करते हैं, सर्दियों में थोड़ा रुक जाते हैं। गर्मियों में ब्रीड करते हैं, गर्मियों में, और सर्दियों में थोड़ा रुक जाते हैं। सर्दी जैसे आने लगेंगी तो अपनी ब्रीड को रोक देंगे, ठीक है।
2 से 3 महीने ये ब्रीड नहीं करते सर्दियों में, उसके बाद ये अपना ब्रीड स्टार्ट कर देते हैं। मार्च से जो इनकी ब्रीडिंग स्टार्ट होती है तो अक्टूबर तक इनकी ब्रीडिंग चलती है। ठीक है, अक्टूबर नवंबर भी तक भी खींच देते हैं ये, सर्दी हल्की हल्की, लेकिन सर्दी ज़्यादा बढ़ेगी तो अपनी ब्रीड रोक देंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों आप लोगों को इन्फॉर्मेटिव लगी हो वीडियो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और कुछ कमी हो इस वीडियो में आप लोग मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं, ज़रूर पूछिए, मैं आपको कमेंट्स का ज़रूर जवाब दूंगा। और व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल होना चाहें तो मुझे मैसेज करिए, मैं आपको ग्रुप में ऐड कर लूँगा। तो दोस्तों आप आज का मेरा टॉपिक सिर्फ यही था, कॉकटेल की ब्रीडिंग के बारे में। आप लोग बस अपने बर्ड्स का ख्याल रखिएगा और डेट अच्छी देते रहिए, ब्रीड लेते रहिए। ब्रीडिंग सीज़न स्टार्ट हो चुका है और नेक्स्ट वीडियो में आपको बजीज़ की प्रोग्रेस में दिखाऊंगा, आपको बजीज़ की प्रोग्रेस की वीडियो होगी मेरी नेक्स्ट वीडियो, और जल्दी जल्दी मैं वीडियो अब लाता रहूँगा दोस्तों। एक वीक बाद मैंने वीडियो लेकर आया था, काफ़ी मुझे टाइम नहीं मिला, बहुत बिजी था, तो सॉरी चाहता हूँ दोस्तों, और बस मैं आप वीडियो जल्दी जल्दी लाता रहूँगा। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।